अगर देसी फ्राइड राइस की बात करें ना, तो इसकी अपनी कोई रेसिपी नहीं है। हर घर में हर किसी की अपनी खुद की रेसिपी होती है और कुछ लोग तो ऐसे भी है जो हर बार कुछ ना कुछ अलग ट्राई करते रहते हैं। तो चलो मैं आपको मेरा तरीका बताता हूँ। तो सबसे पहले तो 2 बड़े चम्मच तेल ले लिया है और तेल गर्म करके डाल दिया है जीरा, और जीरा को अच्छी तरह से पकाकर डाल देंगे प्याज, और प्याज को भी अच्छी तरह से पका लेना है। फिर डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट 1 बड़ा चम्मच। अदरक लहसुन का पेस्ट पकाने के बाद मैंने इसमें शिमला मिर्च भी डाल दिया है, और शिमला मिर्च को ही पकाकर जो हमने स्टार्टिंग में 3 टमाटर और 2 हरी मिर्च लिया था उसे भी डालकर अच्छी तरह से पका लेंगे। और टमाटर को अच्छी तरह से पकाकर मैंने इसमें डाल दिया है आधा छोटा चम्मच हल्दी, नमक और 2 बड़े चम्मच पाव भाजी मसाला। अगर नहीं है आपके पास पाव भाजी मसाला तो आप उसकी जगह मैगी का मैजिक मसाला यूज कर सकते हो। तो देखो मैंने इतने मसाले के हिसाब से मैंने इसमें 2 कप राइस डाला है। फिर राइस को मिक्स करके इसे